सुदन सीएनजी, ये कंपनी फिटिंग की अर्टिगा गाड़ी है 2018 की। ये सीएनजी पे कन्वर्ट नहीं हो रही थी, तो ये हमारे पास लेके आए। तो हमने चेक किया, इसका कोड देखा तो किट का दिखा रहा था। तो हमने चेक करने के बाद मालूम पड़ा इधर पूरा वायर कटा हुआ है। आपको दिखाएंगे, देख सकते हैं पूरा चूहे ने वायर काट दिया। ये मेन वायर भी पूरा जड़ से खा गया सॉकेट का। सॉकेट लेने गया, एक सॉकेट मंगाया हमने। ये हमारे पास था, वो वाला सॉकेट नहीं था तो वो मंगाया हमने, अभी आ जाएगा। इस भी पूरा करने के बाद आपको दिखाएंगे गाड़ी गैस पे जा रहा है। इसका अभी हमने सॉकेट डाल दिया दोनों, और हमने पूरा डटिंग मार दिया जिससे कि वायर वगैरह ना कटे और चूहा वगैरह ना वायर काटे। हम अपनी तरफ से तो 100% की है, बाकी आगे देखते। देख सकते पूरा नीचे तक सॉकेट डाला है, ये अपना डटिंग। अब ये लग जाएगा फिर आपको बताएंगे। देख सकते वायर काटा था। तो गाइस अब ये गाड़ी सीएनजी पे आ चुकी है। ये पेट्रोल पे आया, ये गैस पे आ गया। अभी आपको ऑटोमेटिक दिखाएंगे। उसका कोड आ रहा था, पूरा हटा दिया हमने। देख सकते हो गैस पे आ गया गाड़ी प्रॉपर। एसी लाऊं, एसी का काम चल रहा है, सॉरी। ऐसा ही हम लोग काम करते हैं। कोई भी गाड़ी हो आप लेके आओ, हम आपको पूरा करके देंगे। हमारे पास ऐसा नहीं है बोलेंगे कुछ और करेंगे कुछ और, सामने सामने पूरा काम करके देंगे। और अभी गाड़ी एकदम प्रॉपर रेडी हो चुका है, और अभी भैया से बात कराएंगे गाड़ी का काम कैसा हुआ हमारे पास। भाई आप उन कस्टमर का इंटरव्यू लेंगे, कस्टमर बताएंगे हमारे पास काम कैसा हुआ है। नमस्कार भैया, आप कहाँ से आए हो हमारे पास? बाड़ा के यहाँ से आए हो। और हमारे पास काम कैसा होता? बहुत ही अच्छा, बहुत अच्छा होता। और जो आप सोच के हमारे पास आते थे काम बराबर हुआ? आप हमारे पास कितने टाइम से जुड़े हो? 1-1.5 साल से। 1-1.5 साल हो गया। और जो आप सोचते हो वैसे ही काम होता है हमारे पास, एकदम प्रॉपर। देखे ना, प्रॉपर वायरिंग लिया ना अपन ने। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। ये हमारे पास 2 साल से आ रहे हैं, 1.5-2 साल से। ये वाड़ा के कस्टमर है, और कंपनी फिटिंग का हम लोग सारा काम करते हैं। कोई भी गाड़ी हो आप लेके आओ, मैं आपको सॉल्व करके दूंगा। ये अर्टिगा गाड़ी है 2018 की। थैंक यू सो मच। आप मुझे लाइक करें, फॉलो करें एंड छोटे भाई को सपोर्ट करें, और ऐसे ही हमारे को सपोर्ट मिलेगा। थैंक यू। और ये हमारा गूगल देख के आए थे ना मेरे पास, और जो सोच के आए थे वैसा ही इनको काम मिला। 1.5-2 साल पहले इन्होंने हमारा गूगल देखा था, और जो सोचे थे वैसा ही काम करके दिया। थैंक यू।